एक हमें चाहिए ये चिप, एलईडी चिप। एक हमें चाहिए ये बैटरी, ये मोबाइल की डेड बैटरी है, मोबाइल पर काम नहीं करती। एक हमें चाहिए ऑन ऑफ के लिए बटन, और एक चाहिए हमें चार्जिंग जैक मोबाइल वाला। तो चलो दोस्तों शुरू करते हैं, देखते हैं ये कैसे बनती है। पहले मैं इसकी वोल्टेज चेक कर लेता हूँ बैटरी की मल्टीमीटर पर। ये मैं आपको भी दिखा देता हूँ, साथ आप भी देखें। ये 3.50 वोल्ट बैटरी दिखा रही है मल्टीमीटर पर, आप देख सकते हैं। ये है हमारा ग्राउंड, एक हम ग्राउंड लगा देते हैं माइनस। अब हम लगाने लगे हैं बटन, बटन लगा देते हैं हम। इस बटन की एक साइड हम जमा पर लगा देते हैं चिप की, और एक हम माइनस के साथ जोड़ देते हैं। ये मैंने लगा दिया है। अब बारी आती है चार्जिंग जैक की। ये चार्जिंग जैक भी मैंने लगा दिया है। अब चार्जिंग जैक का जमा के ऊपर जमा लगाएंगे। अब चार्जिंग जैक का माइनस लगा देते हैं, ये भी मैंने लगा दिया है। ये देखो दोस्तों, मैंने ऑन कर दिया बटन। अब इस चिप को दूसरी साइड पर चिपका देते हैं। ये चिप मैंने लगा दी है। ये देखें, मैं अब इसे ऑन करने वाला हूँ। ये मैंने ऑन कर दिया है, ये ऑन ऑफ हो गया है, बिल्कुल सही काम कर रही है। आप इसे खूबसूरत पैकिंग में भी फिट कर सकते हैं इस बैटरी को। या ऊपर टेप वगैरह भी लगा सकते हैं। ये ऑन ऑफ हो रही है। अब मैं इसे चार्जर लगा देता हूँ। ये मैंने चार्जर भी लगा दिया है। ये ऑन ऑफ हो रही है, बिल्कुल ओके काम कर रही है।